दोस्तों, क्या आपको पता है अगर आपको खांसी हुई है तो उसका इलाज आपके घर में ही है। तो पहला है प्याज के रस में शहद मिक्स करें और उसे सुबह शाम पिए। अगर आप ऐसा करते हो तो आपको खांसी में राहत मिलेगा। और दूसरा है दूध में अदरक और हल्दी मिक्स करके उसको उबालें और बाद में उसको छान के पिए, तो उससे भी आपको खांसी में राहत मिलेगा। और तीसरा है आप तुलसी के पत्ते का रस निकाल के उसको भी सुबह शाम पीते हो तो आपको खांसी में राहत मिलेगा। वीडियो अच्छी लगी है तो अपने दोस्तों और रिश्तेदारों को शेयर करें।